हेलो फ्रेंड्स, स्टडी बॉक्स चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि आपके सामने है rrbalp.dgalm.com की वेबसाइट, यानी कि जो आरआरबी एएलपी की और टेक्नीशियन की एग्जाम सेकंड स्टेज एग्जामिनेशन के लिए जो आंसर की आने वाली थी, जिसके लिए हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया था और आरआरबी की तरफ से पहले डेट्स दी गई थी, उनको बाद में एक्सटेंड भी किया गया और दोबारा से एक्सटेंड किया गया। लेकिन अब जब लिंक ओपन होने के टाइम आया तो हम देख पा रहे हैं कि स्क्रीन पे, जैसा आप भी देख पा रहे हैं कि दी लॉगिन टू दिस लिंक इज नॉट अवेलेबल, यानी कि जो लिंक पहले डेट और टाइम यहाँ बता दिया जा रहा था, अब वो भी यहाँ से डिस्प्ले होना बंद हो गया और साफ साफ ये दिखाया जा रहा है कि जो लॉगिन लिंक है वो अब अवेलेबल नहीं है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि अब जल्दी ही रेलवे इसको यहाँ से हटाएगा और हमें नई डेट्स देगा और उन डेट्स को आगे पोस्टपोन न करेगा, क्योंकि बच्चे बड़ी बेसब्री से अपना इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने सेकंड स्टेज एग्जामिनेशन दिया है और उनको पूरा भरोसा है कि उनका एग्जाम काफी अच्छा हुआ है और टीसीएस ने एग्जाम लिया है, जिसकी वजह से उनको ये लगता है कि धांधली भी नहीं हुई है। तो जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको पूरा भरोसा है कि जल्दी ही रेलवे की तरफ से आंसर की उन्हें प्राप्त होगी और जल्दी से ये पोस्ट की जो भी प्रक्रिया रहती है वो पूरी हो जाएगी और उन्हें ज्वाइनिंग मिलेगी, क्योंकि टीसीएस का एग्जाम लेने के बाद एक क्रेडिबिलिटी बढ़ी है बच्चों में कि अब जो एग्जाम होने वाले हैं एसएससी के भी या और भी, तो टीसीएस अगर कंडक्ट करवा रहा है तो उनमें धांधली नहीं हो रही है। तो अब हमें ये रेलवे की तरफ से कोई रीजन तो नहीं दिया गया है कि क्यों उन्होंने 2-3 बार डेट्स बढ़ाने के बाद भी अब लिंक को बिल्कुल ही हटा दिया है और डेट्स भी उन्होंने कोई रीजन भी नहीं दिया है। तो हम उम्मीद करते हैं कि रेलवे की तरफ से कोई नया नोटिस जल्दी से आए और वो बच्चों को आंसर की प्रोवाइड करे, जिससे बच्चों को पता चल सके कि उनके मार्क्स कितने बने हैं और हमें भी अंदाजा हो सके कि अप्रोक्स कितने मार्क्स पर लिस्ट लगेगी या मेरिट लगेगी। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं। तो दोस्तों, पहले हम आपको ये बता दें कि जैसे ही हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है ऑफिशियली कि आप कब से अपने आंसर की देख पाएंगे, तो हम आपको जरूर सूचित करेंगे। उसके लिए आपको अपना स्टडी बॉक्स चैनल जरूर सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन को जरूर हिट कर लेना, ताकि आपको हर लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।